हाँ करना मैं वेया मेरा करा दो कोई देवया एक तमन्ना शादी करवाना। फिर मैंने सोचा ढूंढूं कोई, फिर मिली मुझको मोटी शबाना। सब छेड़े उसको बोल के आंटी, मैंने फिर बोला आंटी नहीं कहना, भाभी है ये सब की। उसने रोजगार के काम करवाना, मुझसे सौदा मंगवाना। फिर दिया उसने लेटर, मैंने सोचा लव लेटर होगा ये। जब खोला तो फिर देखा कि उसकी शादी परसों। वो कहती आना तुम भी वहाँ, मेरा भाई नहीं है तो तुम आना। भाई बन के पापा के साथ काम भी करवा देना। वो मोटी हैगी सी पूरी चवल, बहुत आए बहुत गई, पर मुझे फिर भी फर्क ना पड़ा। लवर कोई बोले या भाई बोले, मुझे नहीं कोई परवाह। पर तुझको देखा तो ऐसा लगा जैसे कोई अप्सरा। ना तुम हमारी ना तुमने मुझसे खाने को रोज कहना। तेरी हैगी ये पतली कमर, मैं चाहूँ तो मोटी कुड़ी सेट कर लूं। पर खाने को वो मांगेगी, वो सोच के मैं डर दूं। ओ तेरी हैगी ये पतली कमर, मैं चाहूँ तो मोटी कुड़ी सेट कर लूं। पर खाने को वो मांगेगी, वो सोच के मैं डर दूं। हो तेरी हैगी ये पतली कमर, तेरी हैगी ये पतली कमर, मैं चाहूँ तो मोटी कुड़ी सेट